हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज थंबनेल आप देख के जान ही गए होंगे कि आज कौन सा चैलेंज हो रहा है। तो हाँ जी, मैं स्नीजिंग चैलेंज करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले देखने से पहले, क्योंकि सब में एफर्ट लगता है जो भी चैलेंज करो, तो जो भी न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और जो पुराने हैं तो प्लीज़ शेयर कर देना यार। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ मैंने ये ईयरबड ले लिया है और ये मेरा हैंकी है कि थोड़ा सा दिक्कत हो तो ना, हैंकी मेरे पास में है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। थोड़ा सा नर्वस हूँ यार तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। ओके, इसका मैं कई पार्ट लाऊंगी। अगर आपको अच्छा लगेगा ना तो मैं लीफ से भी करूँगी और भी जो जो जैसे मोर की पंख होती ना, मैं उससे भी करूँगी। तो इसके कई पार्ट्स आएंगे अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। चलिए यार, मैं स्टार्ट कर रही हूँ। आई एम वेरी नर्वस रियली। ओके, तो चलो भाई। कैसे लोग कर रहे हैं ये चैलेंज, बहुत गुदगुदी सी हो रही है। आंसू आ रहे हैं यार, मुझे तो ठीक नहीं आ रही है। बहुत आंसू आ गए ओके, ओह माय गॉड। यार कैसे लुक कर लेते हैं, बहुत डिफिकल्ट है यार। इधर से हो गया, इस साइड से देखती हूँ, ट्राई करती हूँ यार। ओके, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है यार। सो गाइस, जो भी न्यू हो प्लीज सब्सक्राइब करना यार, लाइक करना, शेयर करना और मेरे कई वीडियो अच्छे गए हैं तो उनको जरूर वॉच करना। माँ बेटी की लड़ाई वगैरह बहुत से यार देखना। अभी माइंड नहीं काम कर रहा है क्योंकि ऐसा चैलेंज है। अभी बस मैं रेडी हूँ, एक और मुझे चैलेंज करना है तो अभी उसके लिए भी मैं इसी ड्रेस में अभी वो भी चैलेंज कर दूंगी। ओके, स्टार्ट। ओ माँ, ओके गाइज, मैं यहीं पर चैलेंज रोक रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है। और स्नीजिंग चैलेंज में किस चीज़ से चैलेंज चाहते हो? लीफ से चाहते हो, मोर पंख से चाहते हो, हरी मिर्च से चाहते हो, रेड मिर्च से चाहते हो, रेड चिली जो होती है मुझे बताना, या पेपर फोल्ड जो होता है उससे चाहते हो, माचिस की तीली, जिस चीज़ से चाहते हैं चैलेंज मैं वो एक्सेप्ट करूँगी। सो बताइएगा कैसा लगा यार। मेरी तो कंडीशन ख़राब हो गई, सीरियसली ख़राब हो गई है। सबका क्या होता है आई डोंट नो।
और प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और सपोर्ट कीजिएगा, प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। और मेरे जो भी वीडियो लगातार आ रहे हैं उनको वॉच करते रहिएगा। थैंक यू सो मच एवरीवन वॉच करने के लिए। बाय बाय।